दोस्तों, अक्सर हम लाइफ में हमेशा ही आसान रास्ता चुनते हैं। हम सब की मानो की एक प्रवृत्ति होती है कि वो हमेशा आसान रास्ते से शुरुआत करता है। आप देख सकते हो यहाँ पे दो बंदे हैं, जहाँ पे एक आसान रास्ता चुन रहा है, लेकिन वहीं पे जो दूसरा बंदा है वो मुश्किल रास्ता चुन रहा है। और आपको दिख भी रहा होगा, आपको साफ साफ दिख रहा होगा कि जो ये दाहिने वाला बंदा है जिसने आसान रास्ता चुना, वो बहुत जल्दी इस कंपटीशन को जीत जाएगा। क्योंकि आप देख पा रहे होंगे कि लगभग इसने जो अपना एक कैरेट है बोतल्स का, वो ये भर चुका है। और जो बाएं वाला बंदा है, इसके अभी मुश्किल से 2 या 3 बोतल्स को ये कैरेट में डाल चुका है। आप देख सकते हैं कि लगभग 50% ये अपना काम कर चुका है, जो कि दाहिने वाला कॉम्पिटिटर है। लेकिन आप देखते जाइए कि जो बाएं वाला बंदा है, दोनों बराबर की एनर्जी के साथ इस कंपटीशन को फाइट कर रहे हैं। लेकिन आप देखोगे कि जो बाएं वाला बंदा है उसने मुश्किल शुरुआत की, और जो दाहिने वाला बंदा है उसने बहुत इजी स्टार्ट किया। वहीं दाहिने वाले बंदे का लगभग 50% काम हो चुका है, और बाएं वाले बंदे का अभी मुश्किल से 25% काम हुआ है। दूरी, जो डिस्टेंस है वो बराबर है, जो बोतल्स हैं वो भी बराबर है, समय दोनों के लिए बराबर है। लेकिन एक ने इजी स्टार्ट लिया और एक ने मुश्किल टफ स्टार्ट लिया। और बिल्कुल साफ देखने में लग रहा है कि जो राइट साइड वाला जो बंदा है, ये इस कंपटीशन को 100% जीत जाएगा, क्योंकि वो बिल्कुल साफ साफ दिख रहा है। और यही ज़्यादातर हमारे साथ, आपके साथ लाइफ में होता है। हम सभी चाहते हैं कि हम आसान रास्ते से जाएं, लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि हमेशा जो आसान रास्ता होता है, उसका जो अंत होता है, उसका जो फिनिश होता है, वो मुश्किल होता है, वो लूज़र के रूप में होता है। और आज इस वीडियो में आपको ये साफ साफ दिख जाएगा। लास्ट तक आपको, लास्ट बोतल तक आपको ये देखना होगा कि आखिर इजी स्टार्ट वर्सेस टफ स्टार्ट में कौन विनर होता है और कौन लूज़र होता है। लगभग जो राइट साइड वाला बंदा है उसकी सारी बोतल्स हो चुकी हैं, बस लास्ट 2 से 3 बोतल्स बाकी हैं। वहीं पे जो नज़दीक वाला है उसके अभी भी 8 से 9 बोतल बाकी हैं। देखते जाइए, लास्ट स्टेज पे ये कंपटीशन है। बस एक बोतल, लास्ट जो राइट साइड वाला जो कॉम्पिटिटर है उसकी एक बोतल बची है। और आप ये देख सकते हैं कि ये जो टफ स्टार्ट वाला है वो इस कंपटीशन को जीत चुका है। दोस्तों, हमारी लाइफ में भी कुछ ऐसे ही होता है। अब बस आपको ये ध्यान रखना है, आपका जो कंपटीशन है, आपने जो शुरुआत की है वो टफ रास्ते से की है या मुश्किल या आसान रास्ते से की है। तो ये वीडियो हमारे लिए, आपके लिए, उन लाखों लोगों के लिए एक बहुत बड़ा सबक है जो हमेशा ही आसान रास्ता चुनते हैं।